हेलो एवरीवन, आज हम लोग बनाएंगे भिंडी की सब्ज़ी। सबसे पहले आपको भिंडी को वॉश कर लेना है और इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। पहले आप इसको ड्राई कर लोगे, इसके बाद कट कर लोगे। आफ्टर दैट आपको लेना है एक पूरा अनियन एंड यू हैव टू फाइनली चॉप इट। अगर आप लोग चाहो तो इसको लंबा लंबा भी कट कर सकते हो, बट आई लाइक इट फाइनली चॉप। तो मैंने इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। एंड लिए थे मैंने 4 क्लोव्स गार्लिक के, इसको फिर से मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट करके रख लिया। एंड एक कढ़ाई में इनफ ऑयल लेना है एंड अनियन एंड गार्लिक को तब तक भूनना है जब तक ये पूरा रेडिश नहीं हो जाता, जब तक ये मिक्स करके ऑयल नहीं छोड़ने लगता। उसके ऊपर मैंने डाली है भिंडी जो मैंने कट करके रखी हुई थी एंड इनको मैंने फ्राई करती हुई फॉर समथिंग 5 to 7 मिनट्स। उसके बाद जैसे ये फ्राई करके थोड़ा सा ऑयल छोड़ने लगता है, समथिंग फॉर 5 मिनट्स मैंने उसको फ्राई किया था। तो जैसे ही ऑयल छोड़ने लगा था, मैंने इसके अंदर डाला हल्दी, देगी मिर्च एंड गरम मसाला। मेरे पास गरम मसाला सुहाना का अवेलेबल था तो मैंने वही डाल दिया है, बट देयर इज़ अ करेक्शन। अगर आप लोग एवरेस्ट का गरम मसाला लेते हो सो इट विल टेस्ट अ वे बेटर अकॉर्डिंग टू मी। एंड येस, मैंने उसको उसके बाद स्लो फ्लेम पर समथिंग फॉर 5 to 7 मिनट्स पकाया। एंड बनने के बाद ये कुछ ऐसी लग रही थी एंड ट्रस्ट में दिखने में जितनी अच्छी लग रही थी उससे कहीं ज़्यादा अच्छा इसका टेस्ट था। सो येस, दैट्स इट फॉर टुडे।